अभी कम हुआ थोड़ा, अभी फिर हो रहा है ना। चल नहीं पा रहा था, घुटने में हाथ रख के किसी के सहारे से हाथ पकड़ के मैं यहाँ आया था। यहाँ पर है जहाँ मैं छू रहा हूँ, ये है। ऐसे होते हुए पूरा नीचे तक जा रहा है। हाँ, आगे भी जा रहा है, यहाँ यहाँ भी हो रहा है। ठीक है, ये नस ना यहाँ से दबा है, कमर से। आप लगा रहे हो वहाँ से, इधर को है, उधर को नहीं। कि आपके बाहर को आ गई है सर ये शुरू से ऐसी ही है। पहले से ही ऐसा है आपका? हाँ सर, ये शुरू से ऐसी ही है। ठीक है, राइट साइड वाला पेल्विक भी जो है आपका एक साइड को टिल्ट हो गया है। ढीला छोड़िएगा, बिल्कुल ढीला प्लीज। गहरी सांस लीजिए एंड छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, गहरी सांस लीजिए, छोड़िए। ठीक है, आप C7 ठीक है। ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, मेरे हाथ पे छोड़िएगा, ढीला छोड़िए।